Hello everyone, I am Yogesh. So I am making this video after a long period of time. I was busy in my mains preparation, so now mains is done, so I am free. So we can discuss many of the topics of the UPSC. We will proceed with one by one topic. Today I am making this video on CSAT preparation. See, many people message me personally, called me, and on many groups platforms they asked me to make video on CSAT. So what happened this year, many people, despite scoring very good marks in the GS paper, which is considered as difficult, as prelims is getting difficult day by day, despite scoring good marks in the GS paper, they scored very less marks in the CSAT or failed by just one mark, half mark, I don't know. So there are many of my friends, many of the candidates who failed in the CSAT. So what is the reason behind that? See, first thing is we take CSAT as something granted. So those who are from the engineering background, they never prepare CSAT and they completely ignore it. But that should not be the thing. See, what is the pattern of the CSAT? There are 80 questions. 80 questions are there, almost 30 to 31 questions from the passages, reading comprehension, we say that. And other questions, like around 50 questions, which are from the logical reasoning is there, then aptitude, quant. These questions are very simple questions. I think at the level of the 10th, 11th level, those people can solve such type of questions. Such type of questions are asked in the CSAT. So CSAT itna difficult kyu ja raha hai? The one thing is, what many people do, they go to the paper of the CSAT without solving one single question. So that should not happen, right? So what should we read? Then many people ask me, then what should we read? See, there is no particular reading for the CSAT. For those people, if there is no base, then you can solve some questions from the RS Agarwal. RS Agarwal is there, which is best for the CSAT. Engineering students use that, and also MBA people use that. But yes, the considering our difficulty level, you can use the RS Agarwal. And no particular reading I will say, but again, many classes, they conduct the test and they give the model answer. That can be the best source, because what happened, let's say they conduct 3 to 4 tests, 5 tests, then in 5 tests there will be a 8 into 5, 400 question. 400 questions, solve the 400 question, you will get multiple types of question, you will get the practice of solving the passages and also solving the numericals. So that is, I think, enough. Solving something 300, 400 question is enough for the preparation. Those who are from the engineering background and very comfortable in CSAT, there is no need for any preparation. Just so you can solve the past year questions of the UPSC, let's say past 5 year questions, and solve one or two tests of any class. That can be helpful. ये आप प्रीलिम्स के आगे आगे भी कर सकते हैं. जैसे मैंने, मेरा अगर सीसेट अच्छा ही था तो मैंने सीसेट का प्रिपरेशन एज सच ऐसे कुछ प्रिपरेशन किया नहीं था. तो बट यस, आई सॉल्व 5 टेस्ट लास्ट ईयर एंड आई सॉल्व दिस ईयर 2 to 3 टेस्ट. आई थिंक इन मे, यस इन मे आई सॉल्व 2 to 3 टेस्ट. What I used to do when I used to get bored, then मैं एक घंटा अगर मुझे time मिल जाता था, then in 1 hour I used to solve the passages. So I used to see कि मैं कितने passages solve कर पाता था. Then एक घंटे में numerical solve करता था, तो I used to see कि मैं कितने numerical solve कर पा रहा हूँ. So these are the tricks I used to do. The benefit of is, एक तो आप अगर bore हो रहे हो तो this is a good thing to do. और आपका CSAT का प्रिपरेशन भी हो जाएगा. सो दोज हु आर कंफर्टेबल इन द प्रिपरेशन, देर इज नो नीड टू गिव एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ टाइम फॉर द CSAT प्रिपरेशन. ओके, दोज स्टूडेंट्स हु आर फ्रॉम द ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, देन इफ देर इज नो, इफ यू आर नॉट कंफर्टेबल इन द मैथमेटिक्स न्यूमेरिकल सॉल्विंग, देन यस यू कैन सॉल्व सम क्वेश्चंस. You can refer RS Agarwal, or what should you do, on every Sunday, at least give 1 hour from now also. You can allot the time from the now also, that on every Sunday give 1 hour for the CSAT preparation, because yes, for CSAT can be tricky for you guys. And let's say if you are not able to solve the CSAT question in April or May, then that pressure will be there on you and you will be frightened, right?
सो अगर हमें पहले ही जीएस का इतना ज़्यादा प्रिपरेशन होता है और अगर हमें सी सेट का अगर अलग से प्रेशर हो, दैट इज़ नॉट अ गुड थिंग फॉर यू. सो दैट्स वाई मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि फ्रॉम नाउ ऑन यू कैन गिव 1 आवर ऑन ईच संडे स्ट्रिक्टली फॉर द सी सेट. राइट, अगर आपको ऐसे कभी लगता है कि आपका टाइम वेस्ट हो रहा है तो देन गिव दैट टाइम फॉर द सी सेट, दैट इज इनफ. देन दिस इज ओनली फॉर द रीडिंग एंड प्रिपरेशन, जैसे मैं ये बोल रहा हूँ. देन क्लास अब आप पे डिपेंड करता है. आई डोंट थिंक इट इज नेसेसरी टू ज्वाइन एनी क्लास फॉर द सी सैट प्रिपरेशन, बट इफ यू आर फीलिंग दैट यू आर नॉट कंफर्टेबल विद द सी सैट और यू आर फीलिंग दैट सी सैट इज वेरी डिफिकल्ट, देन ओनली यू कैन ज्वाइन क्लास. बट आई विल से देर आर ऑनलाइन लेक्चर्स अवेलेबल, दैट स्टडी आई क्यू इज देयर, देर आर मेनी गाइज हु हैव अपलोडेड मेनी वीडियोज ऑफ द सी सैट, सो यू कैन रेफर टू दैट. आई थिंक लेट से मेनी पीपल हैव कंपाइल्ड वीडियोज ऑन द दिस डेट्स, कैलेंडर प्रिपरेशन, लॉजिकल रीजनिंग, क्वांट्स, देर आर मेनी वीडियोज अवेलेबल ऑन द इंटरनेट. सो आई विल से दैट देर इज नो नीड टू ज्वाइन एनी क्लास, डोंट वेस्ट यूर मनी एंड टाइम इन ज्वाइनिंग एनी क्लास. इफ यू हैव गॉट सम टाइम देन सॉल्व टेस्ट्स, टेस्ट कैन बी हेल्पफुल, बट अगेन देर इज नो नीड टू ज्वाइन टेस्ट सीरीज, यू कैन बाय द टेस्ट फ्रॉम द मार्केट एंड सॉल्व देम एट होम. सो देर इज नो नीड टू ज्वाइन स्पेंड एक्स्ट्रा मनी एंड टाइम इन दैट प्रिपरेशन. ओके, मूविंग फॉरवर्ड, कि आपने हमेशा ये प्रिकॉशन लेना चाहिए कि यू शुड नॉट बी ओवर कॉन्फिडेंट इन एनी स्टेज ऑफ द प्रिपरेशन ऑफ द यूपीएससी. राइट, क्योंकि क्या हो सकता है कि यूपीएससी इज ऑलवेज अनप्रडिक्टेबल, जैसे मैं बोलता हूँ कि यूपीएससी इज अनप्रडिक्टेबल पब्लिक सर्विस कमीशन, तो यू शुड नॉट बी दैट काइंड ऑफ पर्सन. या इसके लिए आप हमेशा इन्वेस्ट करते रहिए आपका टाइम जो जो चीज़ें में जहाँ पे आप कंफर्टेबल नहीं है. राइट, द सी सेट कैन बी वन एस्पेक्ट. तो आपने जो लोग कंफर्टेबल नहीं है, यू शुड स्पेंड एटलीस्ट 1 आवर ऑन एवरी संडे फॉर द सी सेट प्रिपरेशन. देन अगेन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज सॉल्विंग पेपर. सी व्हाट हैपेंड दिस ईयर, मेरा यही पैटर्न था लास्ट ईयर या जितने भी मैंने टेस्ट सॉल्व किए थे. आई यूज टू सॉल्व ऑल द 30 पैसेजेस फर्स्ट, देन आई यूज टू गो फॉर द न्यूमेरिकल. मैं 30-31 पैसेज सॉल्व कर लेता था और उसके बाद न्यूमेरिकल जितने भी होते थे उससे सॉल्व कर लेता था. बट दिस टाइम व्हाट आई फेल्ड, द पैसेजेस वर समवॉट डिफिकल्ट. दैट्स वाई जैसे ही मैंने 3-4 पैसेज सॉल्व कर लिए, आई डायरेक्टली स्ट्रेट अवे वेंट फॉर द न्यूमेरिकल्स एंड आई सॉल्व एटलीस्ट 30 न्यूमेरिकल्स एंड देन आई केम फॉर द पैसेज. सो यू शुड बी फ्लेक्सिबल. राइट, आपको पता लगना चाहिए कि ओके ये पेपर में पैसेजेस डिफिकल्ट है, न्यूमेरिकल मैंने सॉल्व करना चाहिए, एंड अगेन दे आर मेकिंग न्यूमेरिकल्स ऑल्सो डिफिकल्ट, सो यू शुड लुक फॉर दैट. बट मैं तो यही समझता हूँ कि आप अगर 80 क्वेश्चन देख लीजिए, अगर देख लेंगे, इफ यू आर एबल टू सी एंड गो थ्रू द 80 क्वेश्चन, आई एम गारंटिंग यू यू कैन एबल टू सॉल्व एटलीस्ट 50 क्वेश्चन. आप 30 पैसेजेस है उनमें से तो 26-27 तो कर लेंगे. जो आप न्यूमेरिकल देखेंगे, 30-35 न्यूमेरिकल देखेंगे, उसमें से आप 100% आप 25 न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं, इतने ईजी होते हैं. सो यू हैव टू स्पेंड एटलीस्ट 30 सेकेंड, 1 मिनट फॉर ईच क्वेश्चन, यू कैन एबल टू सॉल्व दैट क्वेश्चन. आई एम सेइंग यू दिस बाय माई एक्सपीरियंस. तो आप ये करिए, तो आप इसकी प्रैक्टिस आपको घर पे ही करनी चाहिए, डायरेक्टली वहाँ पे एग्जाम में तो जाके कर नहीं सकते. सो यू शुड प्रैक्टिस दिस क्वेश्चन एट होम. तो जैसे मैंने कहा कि बाय समराइजिंग दिस लेक्चर, देर इज नो नीड टू ज्वाइन एनी क्लास, देर इज नो स्पेशल रीडिंग और एनीथिंग. जस्ट बाय सम टेस्ट सीरीज एंड सॉल्व देम एंड रेफर देयर मॉडल आंसर, व्हाट इज द ट्रिक, देन यू कैन सॉल्व लाइक सिंपल इक्वेशंस आर देयर, एक्स एंड वाई, व्हाट यूज टू डू इन 10th. That is only useful to apply now. Simple logical questions होते हैं, you can solve them very easily. But those people who are not comfortable with the CSAT preparation, they have to prepare. You must spend some time for the CSAT preparation, at least 1 hour on every Sunday. So this is all for the CSAT preparation. Thank you. All the best.